इस वीडियो में हम देखते हैं OBS की सेटिंग्स। सबसे पहले OBS को बेसिक बता देता हूँ। ये वाला जो है ये आपका प्रीव्यू स्क्रीन होता है। ठीक है, यहाँ पे टोटली आपको प्रीव्यू दिखता है कि आपकी रिकॉर्डिंग किस तरीके से हो रही है। नेक्स्ट आते हैं आपका इस वाले सेक्शन पे। ये सेक्शन जो है आपका सीन सेक्शन होता है। ये वाला जो सोर्स होता है, ये वाला ऑडियो मिक्सर और ये वाला सीन ट्रांजिशंस और ये वाला कंट्रोल्स। एक एक करके समझाता हूँ किसमें क्या क्या होता है। सीन्स में क्या होता है बेसिकली अगर आप लोग दो तीन तरह की सीन्स करते हो, यानी कि आपका एक में आप चाहते हो कि एक ऐसी लाइन्स आए जो टेक्स्ट लाइन रन करते रहे, वो लोगो हो, ठीक है। और दूसरे वाले में चाहते हो कि और उसी समय दूसरे में चाहते हो कि आप जो दूसरी वाली है उसके अंदर कोई दूसरा लोगो हो, दूसरा टेक्स्ट लाइन हो, तो आप इस तरीके से दो तीन सीन्स क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो क्या होगा कि जैसे आप दोनों सीन पे करना क्लिक करोगे, उसी सीन पे वो वाली रिकॉर्डिंग आपकी होगी। हो सकता है आपके दो तीन यूट्यूब चैनल्स हों, उसके लिए आपको अलग अलग ट्रांजेक्शन की अलग अलग टेक्स्ट लाइन की जरूरत पड़ती है, अलग लोगो यूज़ करना पड़ता हो। उस कंडीशन के लिए वो वाला काम आपका वर्क करेगा। ठीक है, जैसे कि और ये वाला ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है नॉर्मल में। अगर आप एडवांस लेवल पे जाओगे तब आपको अलग यूज़ पड़ेगा सीन्स का। नॉर्मल जो यूज़ पड़ेगा आपको सोर्स, ऑडियो मिक्सचर और सेटिंग्स का, इन तीन चीज़ों पर ज़्यादातर आपको यूज़ पड़ेगा। ऊपर भी अगर आप देखो एक बार है, यहाँ पे तीन चार ऑप्शन हैं आपके। इसमें जो मेन ऑप्शन है वो आपका फाइल है और व्यू है। तो फाइल पे आते हैं, फाइल के अंदर शो रिकॉर्डिंग आपका जो मेन ऑप्शन होता है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे, आपके यहाँ भी रिकॉर्डिंग सेव होती है। वो डिक्शनरी खोल देगा, वहाँ से अपने आप रिकॉर्डिंग्स चेक कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले आते हैं सोर्स, और जिसमें हमारी वीडियो है यानी कि ऑडियो। ऑडियो पे करने के लिए सबसे पहले आपको सोर्स में आके प्लस वाले आइकन में क्लिक करना है। ऑडियो इनपुट कैप्चर, इसी से आपका माइक इनपुट लेगा। ऑडियो इनपुट कैप्चर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप कुछ नेम डालना चाहें डाल सकते हो। अभी अगर मैं डालना चाहूँ तो मैं डाल देता हूँ माइक प्रो PHONE फोन। ठीक है, माइक्रोफोन एंड ओके। यहाँ से डिफ़ॉल्ट लिया। डिफ़ॉल्ट मतलब कोई भी हो सकता है, मेरे सिस्टम का डिफ़ॉल्ट माइक होगा, मुझे वो यूज़ नहीं करना है। ठीक है, अब यहाँ पे तीन चार माइक्रोफोन दिखा रहा है। एक्चुअली माइक्रोफोन नहीं, सारे मेरे कैमराज हैं जो मेरे कंप्यूटर से कनेक्टेड हैं। इसमें समय ऊपर वाला है माइक्रोफोन रियलटेक ऑडियो, यही मेरा माइक्रोफोन है। बाकी HD कैमरा है, ये भी वेब कैम पढ़ सकते हो, 4K वेब कैम, और ये भी वेब कैम है। ठीक है, तो मैं रियलटेक का ऑडियो वाला ले लेता हूँ और इसे ओके कर देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो कि ओके करते ही यहाँ पे एक ग्रीन लाइन है जो रन कर रही है। ठीक है, इसका मतलब है कि मेरा माइक प्रॉपरली वर्क कर रहा है। जब जब मैं बोल रहा हूँ तभी तब ये ग्रीन लाइन वर्क कर रही है। अब आते हैं मेन जो चीज़ होती है कि इसका आपको नॉइज़ कैसे कैंसिलेशन करना है। ठीक है, जैसे देख लो अभी अगर मैं चुप भी रहूँगा तो भी हल्का सा ग्रीन लाइन रहेगी। देख पा नहीं, हल्की जो ग्रीन लाइन थी ये रह रही थी। तो इसको कैसे क्लियर करेंगे, इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक करेंगे, फिल्टर पे क्लिक करेंगे, प्लस करेंगे, एक फिल्टर लेंगे नॉइज सस्पेंशन का, ओके करेंगे और इसको क्लोज कर देंगे। तो देख सकते हो अब जो नॉइज है बिल्कुल भी नहीं लेगा। ठीक है, अगर आपको लगता है उसके बाद भी थोड़ा थोड़ा नॉइज ले रहा है काफ़ी ज़्यादा, अगर पीछे कोई हार्ड वॉइस है ये उसका नॉइज ले रहा है, सिंपली थोड़ा सा इसको डाउन कर दो इस चीज़ को, इससे आपका नॉइज थोड़ा सा कम हो जाएगा। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो वो मैं बता देता हूँ। या आप जाओगे अपने कंट्रोल पैनल में, कैटेगरी को लार्ज कर दीजिएगा और यहाँ पे साउंड वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करिएगा। इसमें रिकॉर्डिंग एक ऑप्शन दिया जाता है और उसके अंदर आपको मिलता है माइक्रोफोन। ये माइक्रोफोन रियलटेक वाला जो है यही है मेरा माइक्रोफोन है बेसिकली। ठीक है, इसे क्लिक करके प्रॉपर्टीज पर क्लिक करेंगे, लिसन पे, लेवल्स पे। तो लेवल्स में आने के लिए 10 dB मैंने सेलेक्टेड किया हुआ है और 94%, आप इसे 100% भी कर सकते हो अगर आपको नॉइज़ बिल्कुल नहीं आ रहा है। आपको लगा नॉइज़ आ रहा है तो इसको 94, 95, 90 सेलेक्ट करके देखिएगा। मेनली 90 से नीचे मत जाइएगा वरना वॉइस काफ़ी कम हो जाएगी आपकी। ठीक है, 90 पे रखिएगा मोस्टली इसे, उससे अबव। और इसको 10, 20 या फिर 30 dB, मोस्टली आपका ऐसे 30 dB पे होगा। वो 20 या 10 पे वो चेक कर लेना जिस पे आपको फिर करे, आपको उसको रख के सिलेक्ट करना। जितना कम dB आप करोगे उतना ही कम नॉइस ये लेगा, जितना ज़्यादा आप dB रखोगे उतना ही ज़्यादा नॉइस लेगा, इतना याद रखिएगा। अगर 10 dB छोड़ दिया, 94 ये है इसका, 90, 95 या फिर 90 पे कर सकते हैं, ओके करते हैं। और जैसे कि ये वाला आपको अगर डिफ़ॉल्ट देना है तो आप इसे डिफ़ॉल्ट भी दे सकते हो। तो अब यही माइक आपका डिफ़ॉल्ट है। ठीक है, इसको अगर आप डिसेबल करना चाहो डिसेबल कर दो, क्योंकि जो माइक
वर्क नहीं कर रहे हैं उनको डिसेबल कर दिया करिए, क्योंकि हो सकता है कि ये जो माइक है ये कुछ साउंड ले रहे हो और उसको वो साउंड आपकी वीडियो में एज अ नॉइस काउंट हो रहा हो। ठीक है, ऐसा होता है कई बार। इसलिए आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने क्रॉस का एक सिंबल आ रहा होगा, नॉर्मली आपके में ऐसे शो कर रहा होगा। ठीक है, इसको क्रॉस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि कोई भी मतलब बस आपका माइक्रोफोन वाले का ग्रीन सिग्नल आना चाहिए, ग्रीन लाइन रन करनी चाहिए। बाकी जो भी आगे यहाँ पे हो ऑडियो मिक्सचर के अंदर वो सब बंद होना चाहिए। आप एक बार चेक कर लीजिए इसको ऊपर नीचे करके, सब बंद है या नहीं है। अगर सब कुछ बंद है तो ही प्रॉपरली आपका नॉइस को कैंसिल करेगा, अन्यथा नहीं करेगा। उसके बाद कुछ माइक्स में प्रॉब्लम्स आता है, लाइक सैनाइजर के माइक्स में प्रॉब्लम देखने को आया था कि वीडियो में तो आवाज़ आ रही है, यानी कि जो आपका वीडियो है ईयरफोन लगा रहे हो तो आपको वॉइस आ रहा है जो भी उसके अंदर साउंड है। लेकिन अगर आप ईयरफोन नहीं यूज़ कर रहे हो, आप डायरेक्टली उसको स्पीकर पे सुन रहे हो, तो आपको वॉइस नहीं आ रहा, तो आपको साउंड नहीं आ रहा है। उस कंडीशन आपको क्या करना है, बेसिकली सेटिंग पे आप क्लिक करके अपना एक बार ऑडियो में जाके चेक करिएगा कि स्टूडियो है या मोनो है। अभी मैंने स्टूडियो कर रखा है कि मेरा माइक नॉर्मल वाला है। अगर आपके भी आ रही है प्रॉब्लम तो इसको मोनो कर लीजिएगा। और एक केबल आती है 3.5 mm टू 6.5 mm, ठीक है, ऐसे फोनस की या फोनो केबल भी कहते हैं। आप उसको लीजिएगा, उसको सैनेजर के माइक से कनेक्ट कीजिएगा अगर आपके पास सैनेजर का माइक है और ये प्रॉब्लम आपको फेस हो रहा है तो। ठीक है, इसके अलावा तो कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। अगर आती है तो उसे स्टूडियो को मोनो करके और अपनी केबल चेंज कर लीजिएगा। अभी मेरे कोई प्रॉब्लम ऐसा नहीं आ रहा है तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। और इसके अलावा आपको जो माइक्रोफोन में कुछ टीचर्स कहते हैं कि हमें ऐसा चाहिए कि जो रिकॉर्डिंग हो रही है उस टाइम पे उसी समय जो स्पीकर्स मेरी क्लास में लगे हैं उन स्पीकर्स में भी आवाज़ जानी चाहिए, जो वो बोल रहे हैं वो स्पीकर में भी आवाज़ आनी चाहिए। तो उस कंडीशन के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आप सिंपली अपने स्पीकर्स को अपने CPU के संग कनेक्ट कर दीजिए। नो मैटर कि आपके पास कौन सा माइक्रोफोन है, सैनाइजर हो, नॉर्मल कोई से माइक्रोफोन हो चल जाएगा। ठीक है, अपने CPU से कनेक्ट करने के बाद सेटिंग में क्लिक करिएगा, एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़। इसके अंदर जो माइक्रोफोन वाला है ऑप्शन, इसमें आइएगा, क्योंकि ये और बाकी डिस्प्ले ऑडियो का इसमें कोई मतलब नहीं है। हमारा जो माइक है वो माइक्रोफोन है। ठीक है, तो सामने आप देख रहे हैं मॉनिटर ऑफ लिखा है, इसको क्लिक करके मॉनिटर एंड आउटपुट पे आप क्लिक कर दीजिए। ठीक है, और इस पर क्लिक करके उसे क्लोज कर दीजिए। तो अब जो भी आप बोलोगे वो वॉइस आपका स्पीकर में भी जाएगी। हो सकता है अब आपको डबल वॉइस आने लगी, तो मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, तो अब आपको सिंगल ही वॉइस आ रही है, क्योंकि मैंने अभी कोई भी ईयरफोन यूज़ नहीं किया है, तो मुझे नहीं पता कि मेरी वॉइस कैसी जा रही है कैसी नहीं जा रही है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था कि आप कैसे नॉइस क्लियर कर सकते हो, मैंने बता दिया। आपको सस्पेंशन लगा लेना है, आपको डीबी कम कर देना है कंट्रोल पैनल में जाके। अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है सैनेजर माइक के साथ में कि ईयरफोन में वॉइस आ रहा है और नॉर्मल स्पीकर से वॉइस नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है वो भी मैंने बता दिया है। और अगर आपको जो माइक्रोफोन को एज अ आपको अपने माइक अपने स्पीकर से कनेक्ट करना है तो वो कैसे करोगे मैंने वो बता दिया। अगर मुझसे कुछ पार्ट छूट गया हो इस पूरी वीडियो का तो मुझे कमेंट कर दे नीचे, मैं आपको उसके भी सॉल्यूशंस बता दूंगा। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही होगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू एंड थैंक यू सो मच।